हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है काजल और आप देख रहे हो एमके इलेक्ट्रॉनिक्स। तो आप देख सकते हो मेरे पास एक आहूजा कंपनी का 120 वाट का एक एम्पलीफायर आया है। इसका साउंड सुन सकते हो आप कैसे है। और इसका और एक प्रॉब्लम है, आपको दिखाता हूँ। साउंड तो एक फटा फटा हुआ आ रहा है। और एक साउंड प्रॉब्लम है जो कि बैस ट्रैवल कोई भी काम नहीं कर रहा है। आपको चेक करा के दिखाता हूँ मैं। पहले एम्पलीफायर को ओपन करते हैं, उसके बाद आपको चेक करता हूँ। आप देख सकते हो, साउंड सुन सकते हो, कोई भी बेस ट्रबल नहीं आ रहा है। बेस टोन कोई भी काम नहीं कर रहा है। इसके यूएसबी में चल रहा है, लेकिन इसमें बेस ट्रबल कोई भी काम नहीं कर रहा है। तो बेस ट्रबल को भी रिपेयरिंग करेंगे और साउंड एक फटा फटा हुआ आ रहा है, उसको भी रिपेयरिंग करेंगे। तो आप देख सकते हो, इसका वोल्टेज मैं चेक करा के दिखाता हूँ आपको। आप देख सकते हो इसका डीसी वोल्ट 20 वोल्ट, और जो ड्राइव वोल्टेज है आपको चेक कराता हूँ। आप देख सकते हो ये 0.49, जो कि 50 की करीब है। 0.50 मतलब ठीक है, दोनों साइड सेम वोल्टेज है, तो वोल्टेज भी सही है इसमें। और यह पे पावर वोल्टेज भी ठीक है, जो कि डीसी वोल्टेज, आउटपुट वोल्टेज भी ठीक है। तो इसमें पहले इसका बेस ट्रैवल को रिपेयर करते हैं, और उसके बाद ये जो साउंड फटा फटा हुआ आ रहा है उसको भी रिपेयर करते हैं। तो बेस ट्रैवल बोर्ड को ओपन कर लेते हैं। और दोस्तों, अभी तक मेरा वीडियो देख रहे हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो और लाइक शेयर कमेंट कर दो, क्योंकि मैं इसी तरह आप लोगों के लिए नया नया वीडियो लाता हूँ। आप देख सकते हो। तो ये है बेस ट्रैवल बोर्ड, आप देख सकते हो। मैंने चेक किया, बेस ट्रैवल बोर्ड में 12 वोल्ट भी आ रहा है, तो वोल्टेज भी ओके है इसमें, और सब सही है। सब चेक करने के बाद मेरे को ये जो तीनों ट्रांजिस्टर है, ये तीनों ट्रांजिस्टर को मैं चेक करूँगा और इसको रिप्लेस भी कर दूंगा, क्योंकि ये जो ट्रांजिस्टर है, ये देख सकते हो मैंने बोर्ड को ओपन कर दिया। ये है ट्रांजिस्टर। आपको खोल के इसका नंबर दिखाता हूँ। और दोस्तों, जो आउजा ये जो मॉडल आता है, इसमें 60 वाट, 70 वाट, 80 वाट, 100 वाट, इसमें प्रॉब्लम आता है साउंड फटा फटा, और कभी कभी बेस ट्रबल में प्रॉब्लम आता है। इसका नंबर आपको दिखाया तो आप देख सकते हो, ये इसका नंबर है 1815। इसका नंबर है 1815, ये नंबर का ट्रांजिस्टर है। तो आप देख सकते हो मैं नया एक ट्रांजिस्टर ले लिया। आपको नंबर दिखाने का कोशिश करता हूँ। आप देख सकते हो इसका नंबर सेम 1815, 1815 का ये ट्रांजिस्टर है। तो मैंने इसको भी चेंज कर दूंगा, और ये साइड में जो दो ट्रांजिस्टर है उसको भी रिप्लेस कर दूंगा, क्योंकि इसमें जो तीनों ट्रांजिस्टर है इसी में से कोई एक दो ट्रांजिस्टर खराब होगा, इसलिए ऐसा हो रहा है। तो मैं तीनों को रिप्लेस कर दूंगा, क्योंकि बाद में दूसरा मेरे को ये प्रॉब्लम नहीं चाहिए, तो इसलिए तीनों को रिप्लेस कर दूंगा। क्योंकि इसका ये जो ट्रांजिस्टर से आता है, ये 7 8 10 रुपये का आता है। तो इसके लिए मैं दोबारा ये एम्पलीफायर को बेस ट्रैवल बोर्ड का नहीं खोलूँगा, तो इसीलिए तीनों को चेंज कर दिया मैंने, ताकि दोबारा प्रॉब्लम ना आए। आप देख सकते हो ये।
कभी कभी साउंड ज़्यादा होता है, कम आता है, ऐसा बोल रहा था कस्टमर। जो ये जो एम्पलीफायर जिसका मालिक है, उसने मेरे को बोला ऐसा कभी कभी साउंड ज़्यादा आ रहा है, कभी कभी नहीं आ रहा है, कभी कभी ब्यास हो रहा है, कभी टोन आ रहा है, कभी नहीं हो रहा है। तो इसलिए मैंने सोचा ये जो ट्रांजिस्टर है इसके अंदर ही कोई प्रॉब्लम होगा, इसका अंदर फायरिंग होता है तो अभी ये ऐसा कुछ होता है। तो इसीलिए ये ट्रांजिस्टर को मैं रिप्लेस कर दूंगा। तो आप देख सकते हो मैंने इनको खोल दिया, ये भी खोल दिया मैंने। सेम नंबर का ट्रांजिस्टर है ये भी, तो आपको दिखाता हूँ। आप देख सकते हो सेम नंबर का ट्रांजिस्टर है। तो इसको मैं नया वाला डाल दूंगा, और एक है उसको भी नया डाल दूंगा, क्योंकि मेरे को दोबारा ये प्रॉब्लम नहीं चाहिए। इसलिए मैं इसको तीनों को रिप्लेस कर दूंगा। और दोस्तों अभी तक मेरा वीडियो देख रहे हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो और लाइक शेयर कमेंट कर दो, क्योंकि मैं इसी तरह आप लोगों के लिए नया नया वीडियो लाता हूँ। तो इसको भी खोल रहा हूँ। पहले बेस्टेबल बोर्ड को ओके करेंगे, और उसके बाद वो जो साउंड फटा फटा क्यों आ रहा है उसको भी रिपेयरिंग करेंगे। तो इसका नंबर भी सेम है, तीनों सेम नंबर का ट्रांजिस्टर होता है दोस्तों। तो तीनों को मैंने रिप्लेस कर दिया, और ये यूटीसी कंपनी का है, तो मेरे पास तो यूटीसी का नहीं है। तो इसलिए मैं बी आर कंपनी का एक ट्रांजिस्टर होता है, वो भी अच्छा क्वालिटी में आता है, उसको भी लगा दिया, वो अच्छा काम करेगा। और भी अच्छा अच्छा वाला ट्रांजिस्टर मिलता है मार्केट में, लेकिन उसका कॉस्ट अलग अलग होता है, तो मैं बेटर लेके आया मार्केट से। तो आप देख सकते हो मैंने लगा लिया इसको भी, और शोल्डरिंग कर देंगे अभी। दोस्तों ये जो एम्पलीफायर है ये आउजा कंपनी का, इसका जितना भी मॉडल आता है इसका सेम प्रॉब्लम आता है ये ऐसे ही। और ये जो छोटा छोटा ट्रांजिस्टर है ये ड्राइवर बोर्ड में भी होता है, वो ख़राब होने से आपका साउंड आएगा, कभी नहीं आएगा, कभी एकदम नहीं आएगा, कभी चालू करने के टाइम में साथ साथ एक आवाज़ आएगा, खर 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 करके एक आवाज़ आएगा। तो आप सोचो कि ये जो छोटा छोटा ट्रांजिस्टर होता है ड्राइवर बोर्ड में, या तो फिर इस बेस टेबल बोर्ड में, मास्टर की बोर्ड में, और वो जो आपका माइक बोर्ड होता है उसमें भी इसी तरह का ट्रांजिस्टर होता है। तो आप पहले चेक करना, पूरा वॉल्यूम को सबको ऑफ कर देना, माइक वाला को और मास्टर को सबको ऑफ कर देना, और थोड़ा वॉल्यूम एकदम कम कर देना। उसके बाद आप अगर खरखर कर रहा है तो आप ड्राइवर बोर्ड में चेक करना, ड्राइवर बोर्ड में जो ट्रांजिस्टर होता है उसको रिप्लेस कर देना, तो ओके हो जाएगा। अगर कुछ वॉल्यूम है, अब माइक का जो वॉल्यूम होता है, अगर कुछ एक वॉल्यूम को आप एक नंबर या तो फिर दो नंबर या तो फिर तीन नंबर माइक जो भी है उसको आप दोगी, वॉल्यूम दोगी, तो देख आप सुन सकते हो खरखर कर रहा है, तो उसी लाइन का जो ट्रांजिस्टर होगा उसको रिप्लेस करना होगा आपको। आप वॉल्यूम के साथ आप चेक कर सकते हो, और वायर कहाँ पे गया है उस सीधे साइड में देख सकते हो एक ट्रांजिस्टर होगा, उसको रिप्लेस कर दोगे तो ओके हो जाएगा। तो मैंने ये लगा लिया, और ये जो जितने भी शोल्डरिंग है इसको थोड़ा डबल करके कर रहा हूँ, क्योंकि इसको थोड़ा ड्राई शोल्डरिंग हो गया है। तो आप देख सकते हो शोल्डरिंग कर रहा हूँ मैं। ओके, अभी मैं एम्पलीफायर को लगा के आपको चेक करा के सुनाता हूँ जो बेस टेबल काम कर रहा है कि नहीं।
दोस्तों अभी तक मेरा वीडियो देख रहे हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो और लाइक शेयर कमेंट कर दो, क्योंकि मैं इसी तरह आप लोगों के लिए नया नया वीडियो लाता हूँ, तो आप लोगों को कुछ सीखने को मिलेगा। तो आप देख सकते हो यूएसबी प्ले हो गया है अभी। आप देख सकते हो बेस काम कर रहा है दोस्तों, बेस ट्रैवल सब कुछ काम कर रहा है अभी। अभी सही हो गया है, तो अभी ओके है, बेस ट्रैवल आ रहा है अभी दोस्तों। दोस्तों अभी मैं एम्पलीफायर का जो पैनल है इसको लगा के, और जो साउंड फटा फटा हुआ आ रहा है उसको ठीक करके आपको साउंड सुना के चेक कराता हूँ। तो दोस्तों अभी बायस वोल्टेज को मैंने थोड़ा पीसेट से एडजस्ट कर दिया, 53 पे कर दिया, अभी ओके है। आप अगर देख सकते हो, आप चेक कर सकते हो 55 के अंदर ही रहेगा और साउंड क्लियर हो जाए तो सही है। और यहाँ पे 12 वोल्ट भी आ गया है आपका, वो जो वेस्टेबल बोर्ड का आप देख सकते हो। और जो 60 के ऊपर जाने के बाद भी साउंड क्लियर नहीं होगा तो आप ड्राइवर बोर्ड में कैपेसिटर को चेक कर सकते हो, जितना भी कैपेसिटर है आपको उसको चेक कर सकते हो तो हो जाएगा। तो अभी मैंने सेट कर दिया, तो 55 मेरे केस में 53 में ही साउंड क्लियर आ गया है, तो अभी ओके है। तो आपको साउंड सुना के भी चेक कराता हूँ, और यहाँ पे वोल्टेज भी सही आ रहा है देख सकते हो आप। तो आपको साउंड सुना के चेक कराता हूँ, आप देख सकते हो मैंने एम्पलीफायर को चालू कर दिया, अभी साउंड सुन सकते हो धीरे वॉल्यूम से, साउंड एकदम ओके क्लियर आ रहा है, सुन सकते हो आप। और दोस्तों तो आज यही तक वीडियो, तो थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।